हेलो गाइज, आज मैंने बोया का BY-M1 माइक अनबॉक्स एंड रिव्यू करने जा रहा हूँ। ये मेरे को अप्रोक्सीमेट 775 रुपीज़ पड़ा है। इसको मैंने अमेज़न से परचेज किया है। इसका बाइंग लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगा, आप चाहो तो बाई कर सकते हो। ये है अमेज़न का बॉक्स, इसी में आया था मेरा माइक। अब इसको ओपन करते हैं। ये देखिए, इसके अंदर ये बॉक्स में आया था। यह है बोया का BY-M1 माइक बॉक्स। अब इसको ओपन करते हैं। ये देखिए, इसके अंदर एक बोया माइक है और एक छोटा सा बैग है और एक 1/4 अडाप्टर है और एक बैटरी है। ये है उसका इंस्ट्रक्शन बुक और ये है वारंटी कार्ड। ठीक है, उसको साइड में रखते हैं और देखते हैं उसमें क्या है। ये है बोया का BY-M1 माइक। यह है बोया क्वालिफाइड सर्टिफिकेट। इसमें देखते हैं क्या है। इसमें एक क्लिप है जो बॉडी में इंस्टॉल करने के लिए, और एक ये है बैटरी इसमें फिक्स होता है। और ये जो स्पॉन्ज जैसा मटेरियल है इसमें माइक में फिक्स होता है ताकि ज़्यादा नॉइज ना आए। यह है 1/4 अडाप्टर। ये 3.5 mm जैक में कनेक्ट हो जाता है। ये देखिए, ये माइक कौन कौन सा डिवाइस में कनेक्ट हो पाएगा। ये आईफोन, कैमकॉर्डर्स, DSLR कैमरा, टैबलेट, PC, ऑडियो कॉर्डर्स, ये सब में कनेक्ट हो जाता है। इसका केबल 6 मीटर लंबा रहता है। अब मैंने इसी माइक से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। इसका साउंड क्वालिटी देखिए, नॉइज को पूरा फिल्टर कर देता है। ये देखिए, इसमें एक स्विच है, उसको कैमरा में यूज करने के लिए, DSLR वगैरह कैमरा में यूज करने के लिए उसको दिया है। इसीलिए एक बैटरी भी है। बैटरी को इंस्टॉल करके ये स्विच को कैमरा साइड में करोगे तो ये DSLR कैमरा में काम करेगा। और मोबाइल में यूज करने के लिए आपको कोई भी बैटरी का ज़रूरत नहीं है। अब देखते हैं ये प्रोडक्ट ओरिजिनल है कि नहीं। उसको चेक करने के लिए क्या करना पड़ता है। ये बॉक्स में देखिए एक स्टिकर लगा हुआ है। ये स्टिकर को निकालना पड़ेगा। नीचे और एक QR कोड है। वो QR कोड को मोबाइल में स्कैन करना पड़ेगा। उसके बाद आपका मोबाइल ब्राउज़र में ये ओपन हो जाएगा। ये जो नीचे दिया हुआ है कोड, उसको एंटर कीजिए। देन ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। इसमें देखिए लिखा हुआ है प्रोडक्ट मॉडल, प्रोडक्ट ऑथेंटिसिटी, वेरीफाइड टाइम्स, कितने बार आप चेक किए हो,
प्रोडक्ट ऑथेंटिसिटी में देखिए सर्टिफाइड प्रोडक्ट मतलब ये ओरिजिनल है। और एक बार चेक कीजिए, वो नंबर का कुछ डिजिट चेंज करके देखिए, फिर उसमें आएगा प्रोडक्ट मॉडल डज नॉट एग्जिस्ट, प्रोडक्ट ऑथेंटिसिटी फेक प्रोडक्ट। ये था बोया का BY-M1 माइक अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। आपको कैसा लगा वीडियो कमेंट में ज़रूर बताना। चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी ज़रूर दबा देना। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।